अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी बनाने जा रही हूँ वो है खोया, जो मावा भी जिसे बोला जाता है, वो भी सिर्फ 5 मिनट में। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही में जो बेल का आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करना, जिससे कि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। खोया जो है वो काफ़ी सारे स्वीट डिशेस में इस्तेमाल होता है, जैसे कि गाजर के हलवे में डाला जाता है, देन जर्दे में डाला जाता है। बहुत सारे स्वीट डिशेस में उसको इस्तेमाल किया जाता है। तो आज हम वो बनाने जा रहे हैं, वो भी सिर्फ 5 मिनट में, वो भी माइक्रोवेव में। तो आइए देखते हैं उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। हमें चाहिए सिर्फ दो ही चीज़ें। ये तो है, पहले है मिल्क पाउडर जो होता है, और वो है 1 कप के आसपास मिल्क पाउडर है, और साथ ही में 1 कप है क्रीम। ये क्रीम जो है वो आपके पास अगर एकदम थिक क्रीम है तो आप इसमें 2 टेबलस्पून के आसपास दूध ऐड करके इसे पतला भी कर सकते हैं। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। ये देख सकते हैं आप कि इस तरीके से है क्रीम। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो आज ये जो खोया हम बनाने जा रहे हैं ये हम माइक्रोवेव में बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इस मिल्क पाउडर में थोड़ा थोड़ा क्रीम ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये एक इंस्टेंट रेसिपी है खोया बनाने की, जिससे कि आपको मार्केट से खोया ख़रीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इजीली इसे बना सकते हैं घर पे फ्रेश। जब भी आपको कोई मीठा बनाना हो उस वक्त आप इसे इजीली बना सकते हैं। तो हम इसे थोड़ा थोड़ा ऐड करके मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। ये रेसिपी हम माइक्रोवेव में बनाने जा रहे हैं, और अगर जिनके पास माइक्रोवेव नहीं है तो उन्हें बिना माइक्रोवेव के बनाना है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। तो मैं विदाउट माइक्रोवेव के भी रेसिपी बताऊंगी। तो इसे अच्छी तरीके से इसमें मैं बचा हुआ भी ऐड कर दूंगी इसमें, और इसे अच्छी तरीके से स्टर कर लूँगी। हम इसमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे क्रीम और मिल्क पाउडर को, और फिर इसे बीच में थोड़ा थोड़ा करके हम माइक्रोवेव में रख देंगे। तो ये हो गया है अब रेडी। अब मैं इसके लिए एक ले लूँगी बोल। तो ये हो गया रेडी। अब मैं इसे ऐड कर दूँगी एक बोल में। मैंने एक ग्लास का बोल ले लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं जो माइक्रोवेव में आप रख सकते हैं। माइक्रोवेव से बोल जो भी होगा आपके पास आप वो ले लेना। अब इसमें हम ऐड कर देंगे ये जो हमारा कंप्लीट मिक्सचर है, इसे इसमें अच्छी तरीके से हम ऐड कर लेंगे। तो हमने सारा मिक्सचर जो था बैटर हमारा वो इसमें ऐड कर दिया है। मैं इसे प्रॉपर कर दूंगी और अब हम इसे माइक्रोवेव में रख देंगे 1 मिनट के लिए। बेसिकली हमें इसे 4 से 5 मिनट के लिए माइक्रोवेव करना है, बट हमें 1-1 मिनट करके इसे स्टर करना है, देन वापस डालना है, देन फिर से 1 मिनट करना है, एंड देन वापस डालना है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं इसे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने माइक्रोवेव को 1 मिनट पर रख दिया है। अब मैं इसे स्टार्ट कर दूंगी। अब आप देख सकते हैं। तो अब हम इसे ऐसे फोक की मदद से थोड़ा इसी तरीके से स्टर कर लेंगे। ये अभी भी काफ़ी लिक्विड ही है। अब मैं इसे वापस से 1 मिनट के लिए रख दूंगी। तो आप देख सकते हैं कि 1 और मिनट हो चुका है इसे माइक्रोवेव में डालकर। अब मैं इसे फिर से एक बार इस तरीके से स्टर कर लूँगी। आप देख सकते हैं कि इस तरीके से ये आहिस्ता आहिस्ता थिक होते जा रहा है। अब मैं इसे फाइनल 2 मिनट्स के लिए डालूँगी और फिर चेक करूँगी कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। तो आप देख सकते हैं कि 2 मिनट हो चुके हैं और मैंने इसे रिमूव कर दिया। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हल्का हल्का बबल्स और आ रहे हैं। मैं इसे हल्के से इस तरीके से स्क्रैप कर दूंगी और ये कम्प्लीटली रेडी है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर जिस तरीके से आ गया है। जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाएगा अच्छी तरीके से तो ये प्रॉपरली खोया का जो है वो शेप ले लेगा। बस इसे मैं हल्के हाथों से इस तरीके से स्टर करके रख दूँगी ठंडा होने के लिए। आपको बोल जो है वो इसकी डबल साइज़ का लेना है, ताकि जब ये माइक्रोवेव में बॉईल होता रहेगा तो थोड़ा दूध की तरह इसका लेवल ऊपर आएगा हल्का हल्का स्टार्ट में। तो इसलिए आपको या तो फिर रुक रुक करना है उसे, या तो फिर आप थोड़ा बड़ा बर्तन ले सकते हैं जिससे कि आपको बार बार ऐसे रिमूव ना करना पड़े या रुकना ना पड़े।
और मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। ठंडा होने के बाद हम इसे 15 से 20 मिनट इसी तरीके से रख देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए, और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये एक्चुअल में दिखेगा कैसे। तो आप देख सकते हैं कि जो खोया है वो कम्प्लीटली ठंडा हो चुका है। अब मैं आपको दिखा सकती हूँ इस तरीके से स्क्रैप करके कि किस तरीके से इसका टेक्सचर प्रॉपरली भी खोया का हो गया है ठंडा होने पर। और इसका कलर बिल्कुल वैसे ही हो जाता है जिस तरीके से दूध को आप अच्छी तरीके से पका कर खोया बनाते हैं, उस तरीके से। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरीके से। आई एम श्योर आपको बहुत पसंद आएगा और बहुत क्विक बनने वाला रेसिपी है ये। तो मैं इसे अब एक बोल में निकाल लूँगी। तो आप देख सकते हैं कि खोया रेडी है कम्प्लीटली। आप इसे किसी भी अपनी स्वीट डिश में यूज़ कर सकते हैं बनाने के लिए। तो आप ट्राई कीजिए रेसिपी को। अगर आपको पसंद आती हैं तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। जो मेजरमेंट है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी इजीली। तो मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।